हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का। तो आप लोग कैसे हैं? उम्मीद करते हैं अच्छे होंगे। तो पहले चावल इसमें रख लेते हैं, इस वाला छिपा में। चलिए कितना निकालते हैं तो इसमें रख लेंगे। तब चलिए क्या दिखा रहे हैं, क्या चीज़ आज बनाए हैं आप लोग को। तो इसमें रखा गया। चलिए दूसरा वाला में रख रहे हैं। तो यहाँ पे हमने बनाए हैं कुछ, तो यहाँ पे रखे हैं ठंडा में। तो एक छिपा को धो के ले आए हैं पहले ही, तो इसमें रख लेते हैं। अब ठीक से रखते हैं, नहीं तो सब नीचे में भाग जाएगा। तो देख सकते हैं रखा गया, सब झाड़ धो के रख दिए। चलिए आते हैं यहाँ पे और इसको अब हम सजाएंगे हाथे से। जो है सो है। तो यहाँ पे हमने सब कुछ सरिया लेते हैं। मतलब 2 घटा का है, एक आदमी इतना चावल नहीं खाता है। तो चलिए अब इसमें रखते हैं। क्या चीज़ का आज मीट बनाया है, तो इसमें बनाए हैं, आज बनाया है खस्सी का मीट है। तो देख सकते हैं आप लोग, ये हो गया। तो चलिए अब इसमें रख लेते हैं। तो ये रखा गया, देख सकते हैं आप लोग यहाँ पे। अब रखा गया है तो इस पे हम रखते हैं, थोड़ा हाथ धो लेते हैं और कुर्सी लाते हैं। देखते हैं किधर है कुर्सी। तो यहाँ पे रख लेते हैं, इसे तो साइड कर देते हैं। इसी को बिछा देते हैं, यहाँ पे बैठ जाएंगे और कुर्सी देखते हैं किधर है। देखना पड़ेगा किस साइड है पड़ा हुआ। तो यहाँ पे कुर्सी नहीं है, तो चलिए इसी पे बैठ के खाएंगे। तो यहाँ पे खाना रखा गया है, तो चलिए खाने चलते हैं। तो बैठ गए खाने के लिए, इसको ढक देते हैं। हम खाने रह गया है, तो चलिए अब खाते हैं। तो यहाँ पे हमने चावल खा लिए, तीखा भी है, ठीक है। तो यहाँ पे हमने गोलू को भी खिला दिया, ठीक है। आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे मीट है, तो खा रहे हैं। तो चलिए आप लोग जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में।